सर्दियों के मौसम में सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार, वायरल फ्लू सब चलता ही रहता है। चलिए कुछ ऐसा ड्रिंक बनाएं जो आपको इन चीज़ों से प्रोटेक्ट करे और आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाए। और ये जो भी चीज़ें यूज़ की गई हैं वो घर के किचन में आसानी से मिल जाती हैं। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनीता राजदीप रेसिपीज। इसके लिए मैंने दालचीनी, अदरक, हल्दी, नींबू, तुलसी की पत्तियाँ, हनी, लौंग और काली मिर्च का यूज़ किया है। इसकी क्वांटिटी आप थोड़ी ही यूज़ करेंगे। इसमें स्क्रीन पे जितना दिखाया जा रहा है वो बहुत ज़्यादा है। इसका जो ड्रिंक बन के तैयार होगा, जिसे आप इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक कह सकते हैं, उसको आपको मॉर्निंग में ही लेना होता है। वो भी 1/4 कप से ज़्यादा नहीं लेते हैं। इसमें जो भी चीज़ें यूज़ की गई हैं वो सब नेचुरल हैं और हर्बल हैं। जैसे इसमें तुलसी को यूज़ किया गया, तुलसी फीवर को कम करती है। तुलसी का प्रयोग तो हजारों सालों से हो रहा है। कफ, कोल्ड, वायरल, इवन फॉर फीवर के लिए भी ये यूज़ करते हैं। इसमें मैंने अदरक को भी डाला है जो आपको इन्फेक्शन से बचाता है, साथ ही साथ डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। इस ड्रिंक में आप नींबू को भी ज़रूर डालिए, क्योंकि नींबू में बहुत मात्रा में विटामिन सी होता है जो आपको इन्फेक्शन से, वायरल, कफ, कोल्ड सबसे प्रोटेक्ट करता है। तो ये भी डालना बहुत ज़रूरी होता है। इसमें मैंने जो भी चीज़ें डाली हैं वो बहुत ही हेल्दी होती हैं और वो हमें सर्दी, जुकाम, वायरल इन सब से प्रोटेक्ट करती हैं। इसकी क्वांटिटी हम पानी जितना लिया है उसके हिसाब से ही कम ज़्यादा करेंगे। इन सबको ऐड करके ये हमारा ड्रिंक बहुत ही हेल्दी बन के तैयार होता है। इस ड्रिंक को मॉर्निंग में 1/4 कप जरूर लेना चाहिए। स्पेशली आजकल जब कोविड इतना फैला हुआ है तो ये ड्रिंक उसमें बहुत आपको प्रोटेक्ट करेगा। इसके लिए मैंने एक छोटा पीस अदरक का लिया है और एक छोटा पीस हल्दी का लिया है और उसके छोटे छोटे पीसेस करके मैंने पानी में डाल दिया। इसके साथ ही साथ मैंने 5-6 तुलसी की पत्तियां डाली हैं और 5-6 काली मिर्च और 2-3 लौंग भी इसमें डाला है। इसके डालने के बाद मैंने एक छोटा पीस दालचीनी या सिनेमन, साथ ही साथ 2 छोटे स्लाइसेस नींबू के भी इसमें डाले। इसको हम 10-15 मिनट कम से कम बॉईल करेंगे, जब तक कि 1 कप पानी रिड्यूस होके आधा कप नहीं हो जाता। अब आप इसको छान लीजिए। छानने के बाद इसमें मैंने आधा नींबू निचोड़ा है। इसके साथ ही साथ मैंने 1/4 टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर डाला है, काली मिर्च का पाउडर, और साथ ही साथ मैंने थोड़ा सा नमक डाला है और 1/2 टीस्पून मैंने इसमें हनी डाला है। इन सबको डाल के आप अच्छी तरह मिक्स कर लें। अब ये आपका जो ड्रिंक बन के तैयार हुआ है ये आपको वायरल से बचाएगा, इन्फेक्शन से बचाएगा। इसके साथ ही साथ इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, तो ये आपको हर तरीके से प्रोटेक्ट करता है और आपकी ओवरऑल हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है। विंटर्स में आप अपनी चाय में लौंग, काली मिर्च, थोड़ी सी अदरक और एक छोटा पीस दालचीनी का ज़रूर डालें। ये आपको सर्दियों में ठंड से बचाएगा। आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल को प्रेस करना मत भूलिएगा और ऑल बटन पे भी क्लिक करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। चलिए मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट रेसिपी में। अंटिल देन, स्टे होम, स्टे सेफ एंड टेक गुड केयर ऑफ योरसेल्फ। थैंक यू।